भाई साहब। जी सर। अगर मैंने इससे कहा कि बाहर लिखा है अंधों के लिए फ्री फूड और मैं अंधा हूँ, तो ये कहेगा कि अगर तू अंधा है तो बाहर लिखा हुआ तूने कैसे पढ़ा। एक काम करता हूँ, मैं खुद आगे रह के कह देता हूँ कि कितने हुए। अंधों के लिए तो फ्री है ही फूड, तो ये खुद ही कह देगा कि भैया फ्री है। भाई साहब। यस सर। कितना हो गया बिल? आपका 1000 हुआ। अरे लेकिन बाहर तो लगता है इसको पता नहीं चला मैं अंधा हूँ। आप अंधे हो क्या? हाँ मैं अंधा हूँ, मैं अंधा हूँ। क्या कर सकते हैं यार, ये तो ऊपर वाली की मर्जी है। आप बता दो।